नमस्कार नहीं वेलकम यू वर्ल्ड अफेयर्स। मैं हूं प्रशांत धवन। 9 मार्च 2022 ये वो डेट है जब इंडिया ने गलती से एक ब्रह्मोस मिसाइल मार दिया था पाकिस्तान के मियां चानू के एरिया में। उसके बाद से हमने देखा है कि पाकिस्तान ने काफी बार इंटरनेशनल फोरम में भारत की आलोचना करी है और ये कहा है कि भारत के मिसाइल सेफ नहीं है। ब्रह्मोस न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल हो सकता था, यहाँ पे वॉरेड हो सकता था, और अगर पाकिस्तान में बहुत से लोग मारे जाते या फिर इनके सैनिक मारे जाते तो पाकिस्तान को भी जवाब देना पड़ता और एक न्यूक्लियर वॉर इंडिया और पाकिस्तान के बीच में स्टार्ट हो सकती थी। ये पाकिस्तान ने काफी बार कहा है इंटरनेशनली। इवन दो आप अगर देखो तो भारत ने अपनी गलती मानी है। हमारी इंडियन एयरफोर्स के 3 जो ऑफिसर्स थे इनको नौकरी से भी निकाला गया इस ब्रह्मोस मिस फायरिंग इंसिडेंट की वजह से। मगर पाकिस्तान इस एक्शन के बाद भी खुश नहीं था। पाकिस्तान चाहता था कि एक इंटरनेशनल इन्वेस्टिगेशन हो कि ब्रह्मोस आखिर पाकिस्तान को लगा कैसे, यह मिसफायरिंग हुई क्यों। अब देखो पाकिस्तान यहां पर अपना प्रोटेस्ट लेकर पहुंचा रहा एक टाइम पर आईएईए के पास। और आईएईए क्या है? यह है इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी। इसके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे वियना ऑस्ट्रिया में। और पाकिस्तान ने आईएईए को कहा कि इंडिया के न्यूक्लियर वेपन्स क्या सेफ है क्या नहीं है, इस पर जांच पड़ताल करिए। नाउ फाइनली आईएईए के चीफ ने यह बात क्लियर कर दी है कि ब्रह्मोस का जो मिसफायर हुआ, द मिसफायर ऑफ ब्रह्मोस मिसाइल इज नॉट ए कॉज ऑफ एनी स्पेसिफिक कंसर्न। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी, जो बाय द वे दुनिया भर में न्यूक्लियर प्लांट्स, न्यूक्लियर वेपन्स, इन सब इश्यूज पर कमेंट करती है, इन सब इश्यूज में इन्वॉल्व रहती है। आप देखोगे ईरान के न्यूक्लियर बॉम्ब के इशू को लेकर भी हमेशा आईएईए न्यूज में रहता है। इवन नॉर्थ कोरिया के केस में भी आईएईए न्यूज में रहता है। तो यहां पर इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी ने क्लियरली ये बात बोलती है कि ये लोग बिल्कुल भी चिंतित नहीं है भारत के न्यूक्लियर वेपन्स को लेकर, ये मिसाइल मिसफायरिंग इंसिडेंट को लेकर। और बेसिकली आप कह सकते हैं कि भारत को प्रॉपर क्लीन चिट मिल चुकी है। और ऐसा नहीं है कि आईएईए ने सिर्फ इतना ही कहा है, आगे इन्होंने ये भी ऐड किया कि इंडिया एक बहुत ही रिस्पॉन्सिबल कंट्री है और ये मान के चल रहे हैं कि भविष्य में ये देखना चाहेंगे कि इंडिया और यूरेनियम परचेज करे और ज्यादा बड़ी क्वांटिटी में अपने देश में न्यूक्लियर प्लांट बिल्ड करे। और ये बातें सुनकर काफी कष्ट हो रहा है पाकिस्तान को, क्योंकि यहाँ पे आपको जाननी पड़ेगी हिस्ट्री। पाकिस्तान और आईएईए 2008 का साल था जब इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के जो चीफ थे उस वक्त मोहम्मद साहब, इन्होंने ये कहा था ओपनली कि पाकिस्तान के न्यूक्लियर वेपन्स अनसेफ है और आईएईए बिल्कुल चिंतित हैं पाकिस्तान के न्यूक्लियर वेपन्स को लेकर। इन्होंने ये कहा था कि मुझे डर लगता है कि पाकिस्तान में एक एक्सट्रीमिस्ट सरकार पावर में ना आ जाए और उससे क्या होगा कि पाकिस्तान में और इवन अफगानिस्तान में जो आतंकवादी संगठन है उनके पास चले जाएंगे पाकिस्तान के न्यूक्लियर वेपन्स। अब यहाँ पे आप कहोगे ये बात ना कई लोग बोल चुके हैं, बाइडन ने भी दबे शब्दों में बोल दी, आईएईए के चीफ ने तो 2008 में खुल के बात बोल दी थी। उसके अलावा भी आप देखोगे ऑलमोस्ट हर 2-3 साल में ना ये स्टेटमेंट दी जाती है। अब यहाँ पर आप एक क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मगर पाकिस्तान में ये सब होगा भी कैसे? तो देखिए जिस सिनेरियो की यहाँ पर बात की जा रही है वो ये है कि आज के समय पाकिस्तान की जनता को समझ नहीं आ रहा कि ये लोग करें क्या। इकोनॉमी बुरी तरीके से फेल कर चुकी है, कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, कुछ इंडस्ट्री नहीं है। बेसिकली पाकिस्तान एज ए कंट्री धीरे धीरे एक फेलियर की तरफ बढ़ रहा है। फिर पाकिस्तान में जो लीडर्स हैं उन पर जो कॉन्फिडेंस है पाकिस्तान की पब्लिक का ये कम हो रहा है, चाहे वो इमरान खान हो या फिर शहबाज शरीफ हो या फिर उनकी खुद की आर्मी हो। तो ऐसे टाइम में काफ़ी बार क्या होता है, जैसे अफगानिस्तान में हुआ था, पाकिस्तान तालिबान है, ये लोग कहे कि अब ये सब छोड़ो, अब ये सब जो लोग हैं इनको साइड करो, हम अब रिलीजन की तरफ चलेंगे। बिल्कुल जो हमारे रिलीजन के हिसाब से प्रॉपर गवर्नमेंट होनी चाहिए शरिया कानून के अंडर, वो हम लागू करेंगे, उससे सब सॉल्व हो जाएगा, करप्शन वगैरह सब। एक बार को एक ऐसी पब्लिक जो इन्फ्लेशन से तंग आ चुकी है, करप्शन से तंग आ चुकी है, वो इस रास्ते पे चल देती है। तो उस केस में आप क्या करोगे जब पाकिस्तान की जनता भी कहेगी कि और कुछ समझ नहीं आ रहा, इमरान खान, शहबाज शरीफ आर्मी, कुछ समझ नहीं आ रहा। अंत में जो पावर है ना ये एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट को देकर देखो, क्या पता ये देश को संवार दे। तो 2008 में जब आईएईए की स्टेटमेंट आई थी उसके बाद पाकिस्तान को बहुत कष्ट हुआ था। और मुझे याद है कई देशों ने पाकिस्तान को बिल्कुल भी यूरेनियम एक्सपोर्ट करने से मना कर दिया था। सडनली आप कह लीजिए एक स्टेटमेंट से पाकिस्तान की इमेज बुरी तरीके से खराब हो गई थी। उसके बाद चाइना ने काफी डिप्लोमेसी का यूज किया, बाकी कंट्रीज को मनाया, और फिर हमने देखा कि 2013 के बाद से पाकिस्तान को कुछ यूरेनियम वापस से मिलना स्टार्ट हुआ। तो एक तो पाकिस्तान को यह झटका लगा था और पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने यह सोचा कि ये तो बैठे बैठे हमको एक धक्का लग गया, कुछ अभी पाकिस्तान में कुछ हुआ ही नहीं था, तभी आईएईए ने यह स्टेटमेंट दे दी। वेरएस 2008 वही साल है जब इंडिया और आईएईए ने एक ऐसा एग्रीमेंट साइन किया था जिससे इंडिया को अनइंटरप्टेड यूरेनियम की सप्लाई मिलने वाली थी, जिसको लेकर पाकिस्तान ने काफी विरोध भी किया था। तो आप कह लीजिए इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी को लेकर
पाकिस्तान के माइंड में हमेशा एक बहुत ही बड़ा क्वेश्चन रहा है कि ये बहुत ज़्यादा इंडिया की साइड लेते हैं, कभी पाकिस्तान के पक्ष में इनकी कोई स्टेटमेंट आई नहीं है। और जो ये ब्रह्मोस मिसफायरिंग हुई थी ना, पाकिस्तान को इस इंसिडेंट से उम्मीद ये थी कि आईएईए इंडिया के खिलाफ एक्शन लेगा। जो इंडिया आईए का न्यूक्लियर एग्रीमेंट हुआ था 2008 में, इसके अगेंस्ट जाकर ये इंडिया पे कुछ आप कह लीजिए सैंक्शंस या कुछ ना कुछ प्रतिबंध लगाएंगे। ये कहेंगे कि इंडिया के मिसाइल अनसेफ है, इंडिया के जो न्यूक्लियर वेपन है ये अनसेफ है। मगर आईएईए ने सिंपली ये कहा है कि मिसाइल मिसफायरिंग बहुत ज़्यादा आम बात है, इसके बेसिस पर आप कुछ बड़ा एक्शन इंडिया जैसे अच्छे रिकॉर्ड वाले कंट्री के अगेंस्ट नहीं ले सकते। अभी रिसेंटली अगर हम देखें, 1 महीने पहले की बात है, साउथ कोरिया का भी एक मिसाइल मिसफायर हो गया था। ये मिसाइल नॉर्थ कोरिया को हिट तो नहीं किया, मगर साउथ कोरिया नॉर्थ कोरिया के बीच का एक इलाका है, वहां पर जाकर ये हिट किया था। और ये कोई छोटा मिसाइल नहीं था, एक शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल था। तो मिसाइल मिसफायरिंग देखिए एक बहुत ही ज़रा आम बात है, किसी भी कंट्री में हो सकती है और हो भी चुकी है इन द पास्ट। मिसाइल मिसफायरिंग यूएस कर चुका है, इंडिया के केस में ब्रह्मोस का हो गया, उसके अलावा साउथ कोरिया का केस अभी हमने यहाँ पर देख लिया। ये साल में ऐसे इंसिडेंट्स बहुत सारे होते हैं। इसके बेसिस पर आईएईए भारत पे एक्शन नहीं लेने वाला था। और उल्टा आईएईए के जो चीफ हैं राफेल मरीनो, इन्होंने ये भी ऐड किया है कि जिस तेजी से इंडिया में आज के समय न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी आगे बढ़ रही है, ये तो इंडिया का सपोर्ट करने वाले हैं और यूरेनियम प्राप्त करने में। अभी मैं आपको ये बता दूं, दुनिया में ना अगर न्यूक्लियर रिएक्टर किसी कंट्री में बहुत ज़्यादा तेज़ स्पीड से बन रहे हैं, वो है भारत। चाइना आप कह सकते हैं, बिल्कुल चाइना का केस भी है। चाइना में आज के समय 21 न्यूक्लियर रिएक्टर अंडर कंस्ट्रक्शन है। चाइना के बाद आता है नंबर इंडिया का, सीधा 8। उसके बाद आपको नंबर दिखेगा टर्की, फिर रशिया। और ये बहुत ज़्यादा पॉजिटिव न्यूज़ इसलिए है क्योंकि आप सोच कर देखिए, न्यूक्लियर पावर रिलेटिवली क्लीन होती है। बिल्कुल न्यूक्लियर वेस्ट निकलता है, वो आपको स्टोर करना पड़ता है। मगर आप ग्लोबल एवरेज टेम्परेचर की बात करें, क्लाइमेट चेंज की बात करें, तो उस केस में दुनिया को बहुत ही बेनिफिट होगा अगर इंडिया और चाइना दोनों बहुत ही बड़े स्केल पर न्यूक्लियर रिएक्टर बना दें और कोल फॉसिल फ्यूल की जगह न्यूक्लियर प्लांट से अपनी एनर्जी क्रिएट करें। अभी ऑलरेडी आप अगर देखो तो भारत में 22 ऑपरेशनल न्यूक्लियर पावर प्लांट आपको मिलेंगे, जिनकी कैपेसिटी है 6780 मेगावाट, जो वैसे काफ़ी हद तक कम है ओवरऑल हमारी इंस्टॉल्ड इलेक्ट्रिक कैपेसिटी से, जो 407 गीगावाट है। अभी हमें काफ़ी तरक्की करनी है, मगर आने वाले 10 से लेकर 15 सालों में इंडिया आप कह लीजिए न्यूक्लियर पावर में वर्ल्ड लीडर बनने वाला है। और ऐसे वर्ल्ड लीडर के अगेंस्ट आईएईए कुछ एक्शन लेने नहीं वाला। इट इज़ वेरी बेसिक। उसके अलावा इंडिया का जो प्रीवियस ट्रैक रिकॉर्ड है ये भी बहुत ही क्लियर है। पाकिस्तान के AQ खान की तरह भारत के किसी भी साइंटिस्ट पर आरोप नहीं लगा कि हमने न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन करी है, न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के सीक्रेट्स बेचे हैं नॉर्थ कोरिया को या फिर किसी और कंट्री को। तो चाहे आईएईए हो या फिर यूएन की कोई भी एजेंसी हो इन द फ्यूचर, हर जगह से पाकिस्तान को यही जवाब आने वाला है कि इंडिया का जो ब्रह्मोस मिसाइल मिसफायर इंसिडेंट था, ये हमारे लिए कोई भी कॉज ऑफ कंसर्न नहीं है और आईएईए इसको लेकर कोई भी एक्शन नहीं लेने वाला। और फाइनली यहाँ पर मैं आपसे एक क्वेश्चन ही पूछूंगा जिसका आंसर आप सब लोग करोगे कमेंट सेक्शन में। क्वेश्चन यहाँ पर ये है कि आईएईए इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के हेडक्वार्टर्स किस कंट्री में लोकेटेड है? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन, यूएसए, यूके, ऑस्ट्रिया या फिर स्विट्जरलैंड। कमेंट सेक्शन में सब लोग करिए आंसर इस वीडियो में ही। इसका आंसर मैं आपको दे चुका हूं, तो इसका आंसर मैं फिर से रिपीट नहीं करूंगा। आपको पता होना चाहिए इसके बारे में, सिंस आईएईए न्यूज़ में है, 1957 में ये बना था। तो कमेंट सेक्शन में बताओ कि इसके हेडक्वार्टर्स आपको कहां पर मिलेंगे। और हाँ, फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे एसएससी, यूपीएससी, बैंक, अनअकैडमी के वेरियस कोर्सेज अवेलेबल हैं जिनसे आप घर बैठ के तैयारी कर सकते हैं। आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। तो सिंपली जाइए कमेंट सेक्शन में, यहाँ पे आपको दिखेगी लिस्ट। फॉर एग्जाम्पल लेट्स से आप प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर एसएससी, तो एसएससी के लिंक पर यहाँ पर करिए क्लिक और आपके सामने खुल जाएगा ये पेज। और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं एसएससी का कोर्स 24 महीने 12 महीने का। मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं ये कभी भी पे मत कर देना। सिंपली यहाँ पर कोड यूज करो PD10 और प्राइसेस अपने आप यहाँ पर गिरना स्टार्ट हो जाएंगे। सो यूज द कोड PD10 एंड सेव योर हार्ड एंड मनी। सो इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। थैंक यू फॉर लिसनिंग एंड एज ऑलवेज गॉड ब्लेस यू ऑल।